माननीय राजा साहब दिग्विजय सिंह जी ने कहा कि हमारी पार्टी कांग्रेस अनुसूचित जाति और जनजाति के साथ है। हमारे राजस्थान में काकरी डूंगरी में 5000 युवाओं पे केस है। माननीय राजा साहब से निवेदन है कि हमारे युवाओं को, निर्दोष युवाओं को उन केसों से बरी करें, क्योंकि बच्चों की जिंदगी खराब हो रही है। यहाँ बेटे